السلام علیکم ناظرین کشر خبر نامہ ہیت چھس بہ ساحل امین تہندس خدمتس مز حاضر تو پیش خبرن ہند تفصیل نگروٹا جمس مز آج صبح تم سات فوجس تو ملٹنٹن درمیان جڑپ سپز مز یل جم پہ سری نگر ین واجن اکس گاڑی ہن چیکنگ دوران ملٹنٹو طرف فورسز اہلکار پہ فائرنگ کرنا آئی گولین ہند تبودل یت کینس وقت جاری رود تب گولین ہندس تبودلس مز ثور غیر ملکی ملٹنٹ فوت سپد مت یل زن پولیس طرف ون آو فوت سپد مت ملٹنٹن فوت سپد مت ملٹنٹ جیش محمد تنظیم ست وابستہ تو یپ پولیس ذمہ داروں طرف ون آمت بی ڈی سی انتخاب عمل مز انس حوالہ جموں مز سکیورٹی مزید سخت کرنا آمت تو یہ وجہ آج اخ بوڑ حادثہ ٹالنا آمت یا دوران جموں کشمیر پولیس سی آر پی ایف تو فوج طرف اکس کاروی مز ثور ملٹنٹ ہلاک کر یپ فائرنگ دوران ایس او جی اہلکار تہ زخمی سپد مت زن علاج معالجہ باپت ہسپتالس مز داخل کرنا آئی تاہم جڑپہ دوران گاڑی ہن ڈرائیور چلنس مز کامیاب سپد مت ان دنوں الیکشن کے مد نظر ہم نے سرکشا پختہ کر دی تھی جموں پروونس کی ہر ناکے کو اسٹرینتھن کیا گیا تھا ان کو چوکس کیا گیا تھا آج صبح 5 بجے بن ٹول پلازا کے ناکے پہ جہاں سی آر پی ایف اور پولیس کی ٹکڑی موجود تھی انہوں نے ایک ٹرک کو روکا جس کا ڈرائیور وہاں سے بھاگ کھڑا ہوا اس شک کی بنیاد پہ ہم نے ٹرک کو سرچ کیا سرچ کے دوران ٹرک میں سے ہمارے اوپر کافی فائر آیا جس کا ہم نے جواب دیا اس جوابی کارروائی میں جو کہ 2-3 گھنٹے تک چلی 4 آتنکوادی مارے گئے اور ان سے بھاری ماترا میں ہتھیار برآمد ہوا دیکھیے یہ تفتیش کا معاملہ ہے ابھی تفتیش شروعاتی طور پہ ہے جیسے جیسے تفتیش پروگریس کرے گا ہم آپ کو ایگزیکٹ جانکاری دے پائیں گے کہ وہ کہاں سے آئے تھے کہاں جانا چاہ رہے تھے ایسا لگتا ہے کہ وہ کشمیر گھاٹی کی طرف جا رہے تھے جموں کشمیر ہندس ضلع پلوامس مز آج دوپہر تم سات فوجس تو ملٹنٹن درمیان جڑپ سپز مز یل فورسز اہلکارو طرف علاقہ گیر کرنا آو ون فوج سی آر پی ایف تو ایس او جی اہلکارو طرف آج دوپہر برہوئی اخ مصدق اطلاع ملنس پہ پیرگوم پلوام گیر کرنا آمت یت دوران علاقس مز موجود ملٹنٹن تو فورسز اہلکار درمیان گولین ہند تبادل سپد یدوے آخری اطلاع واتنس تام علاقس مز تلاشی کاروائی جاری اس تت پیرگوم تو ات اند پک علاق مز یہ واقع پیش ینس سی سکیورٹی سخت کرنا آمت زم پیرگوم پلوام تم تصویر یت دوران فورسز اہلکارو طرف علاقہ محاصرہ کرنے آمت تو ون تلاشی کاروائی ون تلاقس مز جاری تاہم مزید تفصیلات ہند انتظار ٹی وی سکرینس پہ دن واجن تصویر پیرگوم پلوام پہ براہ راست ونکین تہ تام واتن وادی مز یت سیاسی جماعتوں طرف چناؤ ریلی ہند سانس کرنے سے یوان یت دوران ووٹر پانس کن پھرنچ کوشش جاری تب آج بھارتی جنتا پارٹی ہند سینئر لیڈر تو مرکزی وزیر مختار عباس نقوین شمالی کشمیر مز منعقد کئی چناؤ ریلین مز شرکت کرمز یل زن تمو بہت دنوں کی جموں کشمیر مز خاندانی راج ختم کرنے باپت چھ کئی قدم تلنا آمت بہت دنوں کے بعد یعنی کہ ان 70 سالوں میں آزادی کی 70 سالوں کے بعد ٹرانسپیرنٹ اینڈ فری اینڈ فیئر پولیٹیکل پروسیس
जम्मू कश्मीर में शुरू हुआ है। जो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल का चुनाव है, पूरी दुनिया हिंदुस्तान में होता था, यहाँ नहीं होता था। उसके साथ ही साथ हमारा मानना है कि जो इस चुनाव के साथ साथ जो खानदानी गुरूर है और पांदानी सुरूर, वो चकनाचूर होगा, क्योंकि जो ये गुपकार अलायंस है, ये डिक्लेरेशन है, ये जो है वो डायनेस्टिक और डिस्ट्रक्टिव पॉलिटिक्स के लिए डेथ डिक्लेरेशन साबित होगा इस चुनाव के साथ। कोई चैलेंज नहीं है, ये जो सारे के सारे जो डायनेस्टी डिपार्टमेंट है, डायनेस्टी का डिपार्टमेंटल स्टोर है, और ये डायनेस्टी के डिपार्टमेंटल स्टोर ने अपने आप को इकट्ठा किया है अपनी इज्जत को बचाने के लिए। इसीलिए हमने कहा कि इस चुनाव के साथ ही साथ और 370 के खात्मे के साथ साथ ये जो खानदानी सुरूर था और गुरूर था, और खानदानी गुरूर और पांदानी सुरूर, वो चकनाचूर हो रहा है। वादी कश्मीर में कई इलाकों पर DDC उम्मीदवारों तरफ वन आवज सिक्योरिटी हिंदिस नावस पे तम होटलन में थाना आम PDP लीडर खुर्शीद आलमन अमे हवाल कत कर वोमुत जिस मखसूस जमोस फायद वातन नमन इंतखाबन दौरान कोशिश करने। आज़ादी राय का कत्ल हो रहा है, इंतखाबी मंशूर चलाने का, फैलाने का, लोगों तक पहुंचने का, आउटरीच में जितने रोडे अटकाए जा रहे हैं, साफ जाहिर है कि एक मखसूस तबके फिक्र को, एक सियासी प्लेटफार्म को तरक्की करने की कोशिश कर रही है, उनको आगे बढ़ाने की कोशिश, उनको तमाम तरह फैसिलिटीज दी गई हैं। और हमारे जो लोग हैं जो आज़ाद हैं या हमारी अलायंस के जो उम्मीदवार हैं, उनको डंप कर दिया जाता है, गिरफ्तार कर दिया, होटल में बंद कर दिया जाता है। दे आर नॉट अलाउड टू मूव इन टू देयर कॉन्स्टिट्यूंसीज टू टॉक टू देयर पीपल। सो आई फेल टू अंडरस्टैंड ये किस किस्म की ये जो जमहूरी तमाशा बनाया गया है, ये क्या क्या हो रहा है? इफ दे आर फीलिंग थ्रेटन्ड, दे शुड बी ड्रॉप। यपर्च नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हिंद सूबाई सदर नासिर असलम वन अमे हवाल कत कर वोमुत जित अक तरफ साफ शफाफ इंतखाब अमल मज अन कत कर दोमि तरफ अकिस मखसूस पार्टी फायद वातन कोशिश कर। जो BJP और उनकी हिमायती जमातों के अलावा कैंडिडेट्स हैं, उनको फॉर्म दाखिल करने के फौरन बाद दूर जो है गवर्नमेंट अकोमोडेशन में शिफ्ट किया जाता है। हद ये है कि मतलब मान लीजिए कल मेरे दो कैंडिडेट हैं, जो एक बीरू का है, एक खा का, उनको वहाँ से उठा के डलगेट के किसी होटल में रखा है, 12 बजे उनको बोलते हैं आप यहाँ से चलिए कैंपेन के लिए, 3 बजे दोबारा रिपोर्ट कीजिए, 12 बजे भी कहते हैं जी एक जॉइंट गाड़ी आएगी, 6-6 कैंडिडेटों के लिए एक गाड़ी आएगी, कल तो मेरा ख्याल है 1-1.5 बजे तक आई नहीं, तो वो जा ही नहीं सके। आज भी वो सुबह से बोल रहे हैं जी 3 जगह उन्होंने प्रोग्राम रखा है अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में, लेकिन ना उनको सिक्योरिटी दी जा रही है, ना वो गाड़ी ले जाने के लिए आ रही है। इस किस्म का इलेक्शन हमने देखा नहीं। इसमें दो चीज़ें हैं, अगर सिक्योरिटी का इतना कंसर्न है, इतनी सिक्योरिटी के हालात ख़राब हैं, तो फिर इतने बड़े दावे करके ये इलेक्शन करने का मकसद क्या है? और अगर वो नहीं है, फिर हमारी जहन में आता है कि ये सब एक्सरसाइज और ये सब कोशिश की जा रही है इन इलेक्शंस को इन्फ्लुएंस करने के लिए, सिर्फ उन जमातों को जो है फ्री एक्सेस दी जा रही है, सिक्योरिटी मुहैया की जा रही है, गाड़ियां दिए जा रहे हैं जो नॉन BJP हैं और जो उनकी अपनी हिमायती हैं, जैसे वो किंग्स पार्टी है। यपच सीनियर लीडर इरफान शाहन अमे हवाल कत कर वोमुत इलेक्शन च जमहूरी निज़ाम अमल तो उम्मीदवार पर कदगन लागन तिंद हकूक पामाल कर बराबर। जो हमारे कैंडिडेट्स हैं अलायंस के, उनको देखिए आप जो ही वो फार्म फिलअप करते हैं, फाइल करते हैं, वहाँ फौरन बाद उन्हें गिरफ्तार किया जाता है, बंद रखा जाता है उनको। और BJP के जो कैंडिडेट है वो खुलेआम बोल रहे हैं, कंपेन चला रहे हैं, मुझे समझ में नहीं बात आ रही है, ये कौन सी जमहूरियत है, किस क्या ड्रामा कर रहे हैं ये लोग। लेकिन आप उम्मीद रखें, इंशाल्लाह मैं आपकी वसादत से रियासत के पूरे लोगों को, जम्मू कश्मीर के लोगों को मैं यकीन दिलाना चाहता हूं कि इंशाल्लाह जीत अलायंस की होगी और मुकम्मल तौर से हम इनको यहाँ से उखाड़ के रखें। जम्मू कश्मीर अंदर DDC इंतखाब अमल मज अनस हवाले इलेक्शन कमीशन तरफ तारीखन हुंद ऐलान तो सियासी जमातों तरफ वोटर पानस कुन फिरन कोशिश बराबर जारी, मगर दोमि तरफ यदि वो पत्मो कैंसो दो पे लगातार बड़गोम, गांदरबल, पुलवोम तो दोमो कैंसो जिलों पे BDC उम्मीदवारों तरफ यम इल्ज़ाम आयद कर इंतजामिया तरफ तम जान बूझ कर अकिस साज तहत बंद करना आमित
तो तुम हेकन पन इलेक्शन कैंपेन पूर पट कर ये आजाद उम्मीदवारों तरफ ये इल्जाम आयद करना आई तत अगर पीपल्स एलायंस कत करो तो तमो तरफ तह इल्जाम आयद कर जिस मखसूस पार्टी फायदे वातना बापत इस कोशिश वादी अंदर कर दोमि तरफ अगर वो आज भारतीय जनता पार्टी यानी भारतीय जनता पार्टी सीनियर लीडर तो मरकजी वजीर मुख्तार अब्बास नकवी शुमारी कशीर हिंदिस कपवर जिलस में मीडिया नुमाइंदन से कत करान कत कर दौरान तमो वोनमुत कह चैलेंज भारतीय जनता पार्टी वादी कशीर अंदर तो इलेक्शन में यम तमो उम्मीदवार खड़ा करम तम यन कामयाबी हासिल कर सरसि पे कत कर बापत सीनियर साथी हिलाल हांजोरी वनक श्रीनगर स्टेडियो पे बर मे सौजूद हिलाल खबरनामस मे तुंद खर मकदम तो कत करो बी डी सी इंतखाबन हवाल बी डी सी इंतखाबन हवाल अगर कत करो तो अस वो बड़गमस अंदर पुलवमस अंदर गांधरबलस अंदर यम सिक्योरिटी रीजन वन कैंसन मखसूस होटलन में या कुछ जाए ठहरा उम्मीदवार आमित तिंद तरफ इल्जाम आयद कर कि यह सा साजिश तो बल्कि अकिस मखसूस पार्टी फायदे वातना कोशिश कर साफ शफाफ चुनाव नार जमीनी सुतरस पे नजर गसान क्या क्या जमीनी सूरत हाल तो इन उम्मीदवार इल्जाम कत हदस तान सही तो पत्मों कैंसों दो लगातार खबर तो इलेक्शन कमीशन तरफ क्या कह बाबे तौर अमे हवाल कमल शुरू करम सठा शुक्रिया अमीन ये जम्मू कश्मीर कमन इंतबन इन इलेक्शन जिक्र करो तेल गोनिक पे कि जीज हेकन अमे खावी ऐसी या जिम्मेदार यम सिक्योरिटी सिनारियो हिफाजत यम आई जी पी कश्मीर या आई जी पी जम्मू सरफ इस प्रेस कॉन्फ्रेंस दिन आई अखबाजत अख स्टेटमेंट दिन कि मिलिटेंट एक्टिविटीज तम कुन जाए जन अ प्रोसेस इलेक्टोरल प्रोसेस या डेमोक्रेटिक प्रोसेस शुरू सपूद इस अमल शुरू सपूद अत मखन तरह अच्छा कोशिश तो दोमी एतबार ये वो कि सा कह नामेशन फाइल करा कागजी नामजदगी दाखिल कर तम पक मखसूस जाए नीन या सिक्योरिटी कवर अवान तेज दिन तो तम पत एकोमडेशन मे नीन ना कि पिस गरस मे हेकान यु जन रवायत निश बिल्कुल मुख्तलिफ आज तान यमसा जम्मू कश्मीर मे ये इलेक्शन गई चाहे तम असम्बली इलेक्शन चाहे तम पार्लियामेंट इलेक्शन मगर पो घो पे यह मुहिम आसान शुरू गमे एतबार जम्मू कश्मीर खास तौर पर कश्मीर वादी मे कुन ते इंतखाबी माहौल द्रीट गसान क्या यूज़न अख खुशगवार माहौल आसान उस यूज़न जल्स जुलूस रैलीज आसान सुन कुन ते जाए तिस कैफियत वंकन द्रीट गसान नंबर जो यूज़न वंकन पीपल्स अलायंस बनो अमिक यम तंजीम अत मे सत पार्टी तम बिल्कुल इलेक्शन कमीशन तो जम्मू कश्मीर सरकार एडमिनिस्ट्रेशन बिल्कुल नाराज नजर गसान जो पार्टी अत मज नाराज गसान कहें भारतीय जनता पार्टी बेच अपनी पार्टी इहद कैंडिडेट वह वनिक तक कुछ जाए प्रोटेस्ट कर इहद कैंडिडेट वह जाए इलेक्शन कमीशन कह चिठ लेखान इहद कैंडिडेट वह जाए एडमिनिस्ट्रेशन कह चिठ लेखान कि तिमन सिक्योरिटी या तिमन किस्म हिफाजत या तिमन फैसलिटी दिन बल्कि तिमन अपोजिट अलायंस ग्रुप तम लगातार इस शिकायत कर चूंकि तुम चलो वन इत नासिर अस्तवानी शिकायत कर सिर्फ त्रेन घंटन हूं प्रचार कर मौक तिमन दिवान बहि बज पे त्रेन बजन तान यानी बहि बज तम तुम सिक्योरिटी कवरस मान तम पे हेकन पे कॉन्स्टिटी मे तो बिल्कुल अख अलग दिलफरेब नजार कि अकस गाड़ि मैं सारी कैंडिडेट यानी तेज मुखालिफ तम अकस गाड़ि मैं नीन तम पम कॉन्स्टिटी मे त्रा तम पे एतबार पे आय प्रचार चलान मगर यह हिंदुस्तान किस हिस्ट्री मे वो पूर मुल्क आज तान रीत रिवाज रूदमुत इलेक्शन ये इलेक्टोरल प्रोसेस या ये अमल शुरू या जारी तथा मैं वो कि सुबह पेट गहमागहमी रवायती अंदाज मे इलेक्शन रैली सपदान यह पथ कुन तुम्हत मगर तुम कर सिक्योरिटी हिंस कात अगर सिक्योरिटी हिंस कात करो तो बाज़ेत पट स्टेट गवर्नमेंट तरफ या यूटी गवर्नमेंट तरफ इलेक्शन कमीशनस सिक्योरिटी हवाल खाक पेश करने कि अत खतस अंदर कित हालात कम तरीक हालात तो कर हेकन इलेक्शन मुनद सपद गो अमिक मतलब यूटी हुकूमत या सेंटर तरफ आज बाज़ेत इलेक्शन कमीशनस गोमुत खाक कि जम्मू कश्मीर अंदर हा माहौल कि हेको अत इलेक्शन करित यदवे तिच गोमुत तो तेल कतन वन प्रॉब्लम जो कैंडिडेट हेक पूरे पे पानी कैंपेन कर
बिल्कुल प्रत का सिक्योरिटी एजेंसीज तम तमवीज ये कहान डेट कुन इलेक्शन खतर अनाउंस तम ब्रो तिंद बाजब तौर तिंद नॉट दिवान दिन ये तम एक्सेप्टेंस दिन कि सिक्योरिटी एतबार माहौल ठीक तेल कर मगर जम्मू कश्मीर हर वज वोचमुत कि मिलिटेंसी नाइनटीज पे या नमत कि दहल पे वो कि मिलिटेंट एक्टिविटीज रोजान मगर अमे बावजूद अमक सायस तल ते इलेक्शन आज तक सपदान मगर आज चूंकि हालात काफी मुख्तलिफ ये पे 5-3 ए या 3-7 हटा अगर तुम उमर अब्दुल अजुक ट्वीट आचमुत यो खास तौर पर वो कि अक तरफ मरकजी सरकार जम्मू कश्मीर सरकार जम्मू कश्मीर अंदर माहौल अमन सलामती बिल्कुल बाजियत असल आने कत कर बड़ बड़ दाव कह तमो वो आज उमर अब्दुल ये कि आज जम्मू कश्मीर सिक्योरिटी माहौल या इंतबात तनज मरकज बनोमुत यानी सठा तनकीद तनज अत पे गिकाजि मरकजी सरकार अत पे एक्सपोज ग तिंद वन तो या तिंद मुदा मकसद उस ये कि कैंडिडेट उस डीडीसी कैंडिडेट उसने असेंबली इलेक्शन खतर लड़ान उसने पार्लियामेंट इलेक्शन खतर लड़ान क्या बल्कि एक पंचायती एक्टस तहत लड़ान तमिस तक सिक्योरिटी प्रोवाइड करने तमिस सिक्योरिटी दिन कर मगर नामकूल सिक्योरिटी वन मकसद तुंद यानी तु वो अकस गाड़ि मजान 5 नफर या 6 नफर भरने उस नन आज तम वोचमुत युत योत न क्या आई जी कश्मीर तुंद वन ये कि प्रत नफर हेको ना प्रत कैंडिडेट हेको सिक्योरिटी फराम कर अम कि बसान कि जन इलेक्शन उजलत मज गुत क्या पोलिटिकल पार्टियन ये गिल कि तम आई कॉन्फिडेंस मे क्या मरकजी सतह पे वन ये इलेक्शन गमे ब्रो बाबत तौर पर पार्टीज ऑन बोर्ड अन तिम सत सलाह मशवर कर तिंद कॉपरेशन मंगने मगर आज से वह कि आज तम नश बिल्कुल मुख्तलिफ अमिकन बसान कि ना सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू तक इलेक्शन बिहार राजस्थान महाराष्ट्र ही इलेक्शन क्या बल्कि तम एतबार मुख्तलिफ इसलिए दावत सिक्योरिटी हिंदिस नावस पे कर हिलाल आखरस पे यो तुम जानून मुख्तार अब्बास नकवी जन मरकजी वजीर तो भारतीय जनता पार्टी सीनियर लीडर शुमाली कशीर मज वो तमो वह कल ब्रो कहन त चैलेंज भारतीय जनता पार्टी वादी कशीर अंदर नोम इंतखाब या पन उम्मीदवार कामयाब बनाने बाबत जमीनी हकई क्या वन चूंकि इलेक्शन अठन मरहलन मज अत शक तो हतमी रिजल्ट ये तम पत दौमें दिसंबर बोजन मगर जम्मू के मुकाबले हिं करो तो मुख्तार अब्बास नकवी हिंद जमात सज करो मे तक वो कि बिहार राजस्थान बाकी स्टेट है तमक ये सो रश तिंद जलसन मे नजर गव कि मुकाबल जम्मिस अंदर सठा तिम नजर मगर कशीर अंदर यो वो पीपल्स एलायंस या तम कांग्रेस या अमे अलव क्या लक्ष मक्ष पोलिटिकल पार्टीज या क्या आजाद उम्मीदवार तिमन मज अगर सठा जोश खरोश नजर ग मगर यह वन कि कह चैलेंज अमुक फैसल हेकन वोटर इन अठन मरहलन मजे कर अमुक फैसल इस बोजान मौक सू वाकई जुतुव दिसंबर चलो हिलाल तुम सठा शुक्रिया तुम रूदू खबरनामस मैं सीनियर साथी हिलाल हाजूरी जन श्रीनगर स्टूडियो पे अस बरह रास तो कत सपदान डी डी सी इंतखाबन हवाल तो ये अकि तरफ ये इंतजामिया इंतजाम हतमी शक्ल दिन मज माहौच तत दोमि तरफ डी डी सी इंतखाबन मज हिस्स नाले उम्मीदवारों तरफ कह शिकायत तवान तो इलेक्शन कमीशन से अमे हवाल बाजब पे लिखना आमुत तो अत सको खबरनाम ब्रो तो दोमें मामलन पे करो कत उत्तर प्रदेश वजीर अला तो भारतीय जनता पार्टी सीनियर लीडर योगी आदित्यनाथन दफा 377 सवाल कत कर वोनमुत वादी हिं सियासी जमात तो कांग्रेस पार्टी तरफ दिल्ली मज बयान तो जम्मू कशीर मज ब्याक बयान दिन 5 अगस्त 2019 को कश्मीर से धारा 370 को सदैव समाप्त करने के करते हुए अनुच्छेद 35 ए के प्रावधान को भी समाप्त करते हुए एक भारत श्रेष्ठ भारत की परिकल्पना को साकार किया। कश्मीर में धारा 370 जो न केवल देश के अंदर अलगाववाद और आतंकवाद का कारण थी अपितु जम्मू कश्मीर के विकास में भी बाधक थी। उस धारा 370 को हटाने के उपरांत जम्मू कश्मीर के कुछ नेताओं ने जो एक समझौता आपसी समझौता किया था एक गुपकार कन्वेंशन कहलाता है
और इस पर हस्ताक्षर करने वाले जो लोग हैं उनमें वहां के क्षेत्रीय दलों के साथ ही कांग्रेस पार्टी के भी नेता हैं। हम सब जानते हैं कि पूर्व गृह मंत्री और पूर्व वित्त मंत्री पी चिदंबरम जम्मू कश्मीर से धारा 370 की बहाली की बात बार बार करते हैं। कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता श्री गुलाम नबी छत्रकुल कांगनी के लोक तरफ से शिकायत बावान वन आमुत यदवे मुकबी सड़कें हज खस्ता हली हवाले कई आई फिर हुकामन हुद जोन इलाकस कुन फिरना आव ताहम चुन आज ताम कह कदम तुलना आमुत यम किन मुकबी लोकन सठा मुश्किल वेतरिंच पेवाल मुकबी लोक तरफ से इंतजामियाज मांग करना आमुत सड़कें हज शहर पर हवाले गसन कदम तुलने यन युद जन लोकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने यन यपर च इंतजाम के जिम्मेदारों तरफ लोकन हज मांग जायज करार दिवान वन आमुत जलाक के लोकन हिंद मुश्किल दूर करने बापत कदम तुलना आम तो इन वलिस वक्त मन तिंद मुश्किल दूर करने। इस सिलसिले में पिछली दफा हम बात की, मैंने एग्जीक्यूटिव इंजीनियर पीएम इस सिलसिले में पिछली दफा हम बात की मैंने एग्जीक्यूटिव इंजीनियर पीएम जीएसवाई उनसे बात की तो उनको कुछ पैसे भी आए हैं, इफ़ आई रिमेंबर करेक्टली कुछ 20 लाख का अमाउंट उनके पास सेंक्शन इसके लिए हुआ है, बट ड्यू टू बैड वेदर जब आया तो मौसम ख़राब हो गया तो नहीं हो पाया। मैं अब उनसे बात करूंगा क्या वो इन दिनों में सर्दियों बर्फ़ से पहले उसमें कुछ काम कर सकते हैं कि वो सर्दियों में बिगनिंग ऑफ द ईयर अप्रैल में काम उसका शुरू हो जाएगा। तो यस, काम उस पर इंशाल्लाह शुरू हो जाएगा। कुछ अड़चने भी थी उसमें तो वो एज़ पर एक्सन स्टेटमेंट कि वो दूर हो गई। तो जिनमें जो भी होता है वो बाज़ाब्ता डायरेज होके ये आ जाता है, वहाँ से हमें सेक्रेटरीट से बाद में आता है कि प्रोजेक्ट्स भी हमारे एस्टिमेट मांगे जाते हैं या प्रोजेक्ट कैसा बनाना हो जाता है, कोई जल्दी हो जाता है कोई देर से हो जाता है। जो कश्मबल से छतरकुल तक रोड है उसकी हालत बिल्कुल खस्ता है, यहाँ कोई आता नहीं, यहाँ रोड को पूछते हैं कई सालों पहले किया रोड की मरम्मत थोड़ी बहुत, आजकल इतने खड़े हैं कि बीमार बड़ी मुश्किल से कंगन पोच रहा है। क्योंकि त्राल कस्बस में ये हस्पताल कुन गसन वाजने वति पे लूको तरफ गैर कानूनी तौर तमीरती ढांचे खड़ा करने आमुत तत इंतजामिया तरफ इनदामी मुहिम में तहत कैया ढांचे मुनदम करना आमुत ये जन इंतजामी क्यों जिम्मेदारों तरफ वन आव मुहिम रोज ब्रोह कुन जारी युद्ध जन गैर कानूनी तौर तमीर करना आमुत तमीरती ढांचे मुनदम करने यन ये जन लूकन वन आव तम गसन इंतजामिया अथवास कर। कुछ टाइम से कि जो हमारा हॉस्पिटल में ज़्यादा रश रहता है कोविड के लिहाज से एंड गाड़ियों का रश भी रहता है एंड इस लिहाज से यहाँ पे बॉटलनेक हमने महसूस किया है, इससे ट्रैफिक कंजेशन हुआ करती थी। तो ये एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का स्टोर था, काफ़ी पुराना स्टोर था, डेलीफेटेड ढांचे में था। तो फिर हमने एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से गुजारिश की कि इसको हम यहाँ से डिमोलिश करके ताकि हम एक रिकॉर्ड विड्थ रेस्टोर करें ताकि ये बॉटलनेक जो बना हुआ है ये दूर हो जाए। कस्बे त्रालस में आज सिविल सोसाइटी तो दोमे लूको तरफ एहजाज मुजाहरे कर आमुत या दौरान एहजाज में शामिल लूक महकमे बिजली खिलाफ सख्त नारबाजी करान एहजाज में शामिल लूको तरफ च वन आमुत यद महकम तरफ बिजली फीसद में इजाफ कर आमुत तो ये मामले कई आई फिर हुकामन हिज नोटिस में अन्न आव ताहम चुन महकम तरफ कह कदम तुलना आमुत यम के लूक एहजाज कर मजबूर सपद एहजाज में शामिल लूको तरफ च मांग कर आमुत अत मामल कुन गई जोन दिन युन युद्ध जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने यप महकम के जिम्मेदारों तरफ वन आमुत बिजली फीसद में इजाफ कर आमुत तो यदव कुन जाए कह खमी आए सही दूर करने। प्रोटेस्ट का वजह यही है कि इस महीने की जो बिले सार्फिन को मिली है उसमें गवर्नमेंट ने लोड एनहांसमेंट करके जो हाइक कर दी है इन बिल्स में, मतलब जो टैरिफ है उसमें हाइक कर दी है जो लोगों को नामंजूर, जिसका आधा किलो वाट आज तक बिल आती थी आज उसको एक किलो वाट की बिल इसको करप करने की कॉपरेट करना पड़ेगा लोगों को भी, क्योंकि इनका एक किलो वाट से 5 किलो वाट लोड है, इसका मतलब है कि एक घंटे में 5 घंटे का पावर लगा देंगे।
जब हमने नया शेड्यूल बना उसके हिसाब से कुछ उनको पावर में 14 घंटे से 16 घंटे तक रहेगा जो नया शेड्यूल आज शुरू हो रहा है, लेकिन उनको जब उनका लोड एग्रीमेंटल लोड के हिसाब से होगा तो उनकी बेटरमेंट के लिए उनका पावर बेटर हो जाएगा। इसमें एक चीज सबसे बड़ी चीज यह है कि जो लोग हमारे कंज्यूमर है दे आर रेस्ट्रिक्टेड, वी एग्री दे आर पेइंग द इलेक्ट्रिसिटी ड्यूज एज पर देयर जो भी होती है, लेकिन मसला यह है कि वो एग्रीमेंट के हिसाब से हमारे साथ कॉपरेट करे, हमारा पावर चलाए, ताकि जो लोग यहाँ टाउन के ऐसे भी लोग होते हैं जो 5-5 किलोवाट देते हैं चार्ज, वो खुशी से देते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी लोग हैं जो इलीगल करते हैं, तो इलीगल को गवर्नमेंट कोई अलाउ नहीं करेगा, उसके लिए पीछे गवर्नमेंट पड़ी है। ये हमारा दुकान होता है, ये कंज्यूमर, ये पावर का दुकान है, पावर के दुकान के हिसाब से कोई कंज्यूमर 1 किलोवाट होगा, आधा किलोवाट होगा, जो भी होगा तो उसके हिसाब से उसको फेरस पुर टांगमर की मज आज तमें साथ आख रिहायशी मकान खाकिस्तर सपुदमुद ये अक मकान मज अचानक नार जाहिर सपुद वन वन से फेरसपुर टमरगी मज आज सुबह मोहम्मद अकबर लोन सिहायश मकान मज अचानक नार जाहिर सपुदमुत तो यदव मुकामी लोगों तो फायर सर्विस अमल तरफ नारस पे कबू प्रा आव ताहम नार वारदात में पूरे मकान खर सपुदमुत यह दौरान मकान मौजूद साज सामान नार बुझ सपुद यप मुतासर अयाल तरफ इंतजामिया इमदाद कर मंग कर अचानक बूझ जबरदस्त आवाज गई नब बचस उस क्लास चलान द्राय नबर अत वो लुक सारी दौरान वे ये टोटल कम्प्लीटली अस गई राय अस दुद अल्लाह तला दिन दया गई सारी अथ मूवी अल्लाह तला सरिश्मे मगर यम बचाम सारी थोड़ा उस नार अस फायर ब्रिगेड तमें सद फोन तुम तन टाइम वे तुम तमो कल बेहद पन्न मतलब सारी अस माल वल वगैरह कूर अस छत गो आज बिचार गवर्नमेंटस ये अपील कर बिचार गुज मुआवजा वाजा कैसा मिलना अम्स गो मतलब।